मैं आचार्य श्याम मोहन त्रिपाठी पार्वती माता का कथा सुना रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिए। इतना सब करते करते पार्वती जी को काफी समय लग गया। पार्वती जी नदी के तट से चल करके उस स्थान पर आई जहाँ पर भगवान शंकर व नारद जी को छोड़कर गई थी। शिव जी ने विलंब के आने का कारण पूछा तो उस पर पार्वती जी बोली, मेरे भाई और भौजाई नदी के किनारे मिल गए थे। उन्होंने मुझसे दूध और भात खाने तथा ठहरने का आग्रह किया, इसी कारण से आने में देर हो गई। ऐसा कहकर अंतर्यामी भगवान शंकर जी भी दूध भात खाने के लालच में नदी तट की ओर चल दिए। पार्वती जी ने मौन भाव से भगवान शिव जी की ध्यान करके प्रार्थना की, भगवान आप अपनी इस अनन्य दासी की लाज रखिए। प्रार्थना करती हुई पार्वती जी उनके पीछे पीछे चलने लगी। उन्हें दूर नदी तट पर माया का महल दिखाई दिया। वहां महल के अंदर शिव जी के साले तथा शलहज के शिव पार्वती का स्वागत किया। उस मायावी महल में भगवान भोलेनाथ के साले और सरहज भी दिखाई पड़े और उन दोनों ने भोलेनाथ माँ पार्वती जी का स्वागत किया। वे दो दिन वहां रहे। तीसरे दिन पार्वती जी ने शिव जी से चलने के लिए कहा तो भगवान शिव चलने को तैयार न हुए। तब पार्वती जी रूठ कर अकेली ही चल दी। ऐसी परिस्थितियों में भगवान शिव को भी पार्वती के साथ चलना पड़ा। नारद जी भी भगवान शिव को भी पार्वती के साथ चलना पड़ा। नारद जी भी साथ चल दिए और चलते चलते भगवान शंकर बोले, मैं तुम्हारे मायके में अपनी माला भूल आया हूँ। माला लाने के लिए पार्वती जी तैयार हुई तो भगवान ने पार्वती को ना भेजकर नारद को भेजा, पर वहां पहुंचने पर नारद जी को कोई महल नजर नहीं आया। वहां दूर दूर तक जंगल ही जंगल था। सहसा बिजली कौंधी। नारद जी शिव जी की माला एक पेड़ पर टंगी दिखाई दी। नारद जी ने माला उतारी और शिव जी के पास पहुंचकर यात्रा कर कष्ट बताने लगे। शिव जी हंस करके कहने लगे, यह सब पार्वती की ही लीला है। इस पार्वती जी को बोलो मैं किस योग्य हूँ, यह सब तो अपनी कृपा है। ऐसा कहकर महर्षि नारद जी ने माया पार्वती तथा उनके पतिव्रत प्रभाव के उत्पन्न घटना की मुक्त कंठ से प्रशंसा की। जहाँ तक उनके द्वारा पूजन की बात को छिपाने का प्रश्न किया, वह भी उचित ही जान पड़ता है, क्योंकि पूजा छिपा कर ही करनी चाहिए। चूंकि पार्वती जी ने इस व्रत को छिपा कर किया था, उसी परंपरा के अनुसार आज की पूजा अवश्य पर पुरुष को उपस्थित नहीं रहते हैं। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय।